भाई लोग ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत शिप दिख रहे हैं, कंटेनर शिप लोडिंग करके खड़ा है यहाँ पे। सामने जैसे कि एक और खड़ा हुआ है, दोनों ही बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। और ये ढेर सारा शिप यहाँ पे एंकर डाल खड़ा हुआ है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। और देखिए फिशिंग बोट मच्छी पकड़ रहा है, हम आपको जूम कर दिखा रहे हैं। ये देखिए फिशिंग बोट मच्छी पकड़ रहा है। लगता है आज ताज़ा मच्छी खाने को मिलेगी, अगर हम लोग उससे बात करेंगे तो शायद कोई मच्छी मिल जाए हम लोग को। और देखिए एक और थोड़ा टैंकर शिप आ रहा है, देख रहे हो, एक और शिप है। ओ KWDC देख रहे हैं भाई लोग, बहुत सारे शिप इधर एंकर डाले खड़े हैं। कितना खूबसूरत नज़ारा है। तो प्लीज़ गाइस लाइक कमेंट एंड शेयर और फॉरवर्ड एंजॉय। और ये देखिए हमारे शिप का कंटेनर देख रहे हैं, ये सब हमारे शिप का कंटेनर है, सब लोड हुआ है। और ये देखिए हमारे शिप का टॉप का हिस्सा, टॉप का जो क्रेन है ना शिप का